कल आप जानते हैं सर्दी का सीज़न है, लोगों को सर्दी जुकाम बहुत होता है। उसी के लिए आपके लिए एक अच्छी वीडियो बना के लाए हैं। आज कलर थेरेपी द्वारा आप सर्दी जुकाम को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं उसका उपाय बताएं। क्योंकि आप जानते हैं मार्केट में जो मेडिसिन वगैरह आती हैं, आप जानते हैं मेडिसिन कितनी नुकसान करती है, पता ही है आपको। मेडिसिन वगैरह हमारी बॉडी के लिए बहुत हार्मफुल होती है। इसलिए आपको एक ऐसी कलर थेरेपी बताएं जिसके द्वारा सर्दी जुकाम को आप जल्द से जल्द सही कर सकते हैं, मिनिमम 1 से 2 दिन में। आप देखिए बताते हैं। रेड कलर का है, ये रेड कलर। आपको रेड कलर को थंब पे लगाना है, लेफ्ट हैंड में थंब के बीचों बीच। इस टाइप से आपको लगाना है, इस टाइप से आप लगा लीजिए। आपको मिनिमम इसे 2 से 3 दिन इस तरह से लगाना है रेड कलर। आप खुद देखेंगे सर्दी या जुकाम किसी को भी हो रहा हो, आप ऑटोमेटिक ठीक हो जाएगा। बच्चों को आजकल आप जानते हैं सर्दियों में सर्दी जुकाम बहुत जल्दी होता है। इस जरिए से आप देखना 2 से 3 दिन के अंदर का सर्दी जुकाम सही होगा। मगर ध्यान रखना, ये कलर थेरेपी दिन में इस्तेमाल करना पड़ता है। धूप की रोशनी में इसका ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, रात का इसका असर नहीं होता। इसलिए दिन में इसका इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा होगा। और भी आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कीजिए, उसके ऊपर एक न्यू वीडियो बनाएंगे। थैंक यू। और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।